मौसम के बदलाव के अनुसार हमें अपने आप को ढालना है और ये कार्य कोई नया काम नहीं है। सारे पशु पक्षी अपने आप को मौसम के अनुसार ढालते ही हैं। कभी हमने नहीं देखा कि सर्दी आने पर कोई पशु कुछ खास तरह के कपड़े पहनना शुरू कर देता हो। वो केवल अपने आप को उस मौसम के अनुसार ढाल लेता है। वो सर्दी में भी इसी रूप में रहता है, वो गर्मी में भी ऐसे ही रहता है, वो बरसात में भी ऐसे ही रहता है। हम ये नहीं कहते कि हम पशुओं को फॉलो करें, लेकिन इतना तो समझें कि हम पशु से अच्छे हैं। जब पशु नैसर्गिक रूप से अपने आप को क्लाइमेटिक चेंजेस के अनुसार, मौसम के परिवर्तन के अनुसार अपने सिस्टम्स को ढाल सकता है, तो फिर हमारे पास तो विवेक है, हमारे पास तो विद्याएं हैं, तो हम अपने आप को क्यों नहीं ढाल सकते। हाँ, हमारे पास ये विद्याएं पुस्तक में आ गई, गुरु परंपरा में आगे चली गई, उन पशुओं के स्वभाव में वो आ गई, इसलिए बहुत से अर्थों में पशु मनुष्य से अच्छा होता है और मनुष्य को उनसे बहुत कुछ प्रेरणा लेकर के अपने सिस्टम्स को सुधारने की एक कहिए कि अनुकूलता मिलती है, अवसर मिलता है। ये जो मौसम का बदलाव है कार्तिक के माह में, जबकि ठंड दस्तक दे चुकी है और हमने गर्म कपड़े भी निकालने शुरू कर दिए हैं। हाफ स्लीव्स के कपड़ों की जगह हम पूरी स्लीव्स का कपड़ा पहनने लगे हैं। हल्का स्वेटर भी निकल आया है। रात को थोड़ा गर्म हल्का कंबल भी ओढ़ने लगे हैं। इसका मतलब ये है कि अब अगर हम अपने शरीर को तैयार नहीं करेंगे उसके अनुसार, तो फिर बदलते मौसम के प्रकोप झेलने के लिए तैयार होना पड़ेगा, दवाइयों का सहारा लेना पड़ेगा और हमारी जो योग की साधना है, आत्म साधना है, आध्यात्मिक यात्रा है, उसमें भी व्यवधान होगा। ऐसा नहीं होने देना है। तो अभी मैं पिछले एपिसोड में आपसे चर्चा की थी कि हम कैसे सूर्यांग प्राणायाम से इस मौसम में शुरुआत करें। भूल जाएं कि हम गर्मी में जो है शीतली प्राणायाम कर रहे थे, शीतकारी प्राणायाम कर रहे थे, चंद्रांग प्राणायाम कर रहे थे। अब हम सूर्य स्वर को जगाने का काम कर रहे हैं, उसको एक्टिवेट करने का काम कर रहे हैं। लेकिन जिन लोगों ने उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, इम्यूनिटी समझते हैं, इम्यूनिटी का मतलब है हमारी बर्दाश्त करने की शक्ति, जीवनी शक्ति। अगर वो कमज़ोर है तो हमारे ऊपर विषमताएं जल्दी से हावी हो जाती हैं। तो जिनकी कमज़ोर हैं उनको अभी से बदलते मौसम में नज़ला जुकाम ने पकड़ना शुरू कर दिया होगा। तो ऐसे में जो सूर्यांग प्राणायाम है उसके साथ साथ हमको उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास भी करना चाहिए। उज्जाई प्राणायाम हमारे जो टॉन्सिल्स हैं उनको स्वस्थ रखता है, पुष्ट रखता है, क्योंकि जब ये ठंड का प्रकोप शुरू होता है, नज़ला जुकाम बढ़ने लगता है, तो उस समय में टॉन्सिल्स के गड़बड़ाने की वजह से भी हमको बुखार रहने लगता है, हमारा शरीर कम प्रतिरोध कर पाता है। तो इसलिए टॉन्सिल्स इससे स्वस्थ रहते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ इससे क्या है कि जो हमारे साइनसाइटिस हैं तो उसको ये पुष्ट करता है, यानी स्नोफिल्स जो है हमारी पॉकेट्स हैं वो कफ का जमाव वहाँ पर नहीं होने देती हैं अपने भीतर। तो क्योंकि वहाँ अगर कफ का जमाव होता है, श्लेष्मा का जमाव होता है, तो उससे होने वाला जो प्रदूषण है, क्योंकि कहीं भी सर्वरोगा मलाश्रया, यानी शरीर ने जिस चीज़ को त्याग दिया है उसको अगर हम अंदर रोक करके रखते हैं, चाहे वो पेट में रोक करके रखते हैं, चाहे मलाशय में रोक करके रखते हैं, चाहे मूत्राशय में रोक करके रखते हैं, या फिर अपनी नस नाड़ियों धमनियों में रोक करके रखते हैं, शिराओं में रोक करके रखते हैं, तो वो जहाँ जहाँ भी मल रुकेगा, यानी शरीर से अलग हुआ हिस्सा जहाँ जहाँ रुकेगा, इवन हमारे ब्रेन के जो सूक्ष्म नस नाड़ियाँ हैं वहाँ पर भी अगर कोई क्लॉट रुक जाता है तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या बन जाता है। तो ऐसे ही जो हमारे स्नोफिल्स हैं, अगर वहाँ पर कुछ उत्सर्जित मल रुकता है तो वो हमारे लिए सर दर्द, हमारे लिए स्थायी नज़ला, हमारे लिए स्थायी बुखार और जैसी समस्याएं पैदा कर देता है। जो हमारी जीवनी शक्ति है वो एडवर्सली प्रभावित होती है और हमारा मन, हमारा
उत्साह से क्षीण हो जाता है और कार्य करने से विमुख हो जाता है। तो इतनी सारी समस्याओं से बचने का एक बहुत अच्छा सा आसान सा तरीका हमको दिया गया कि इस मौसम में उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करो। तो उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास अब हम करेंगे। बहुत आसान सी चीज़ें हैं। सांस लेने का तरीका, ध्यान का तरीका और हमारे जो इन्वॉल्व्ड ऑर्गन्स हैं उनकी तरह उनको जागृत करने का भाव, यानी सकारात्मक चिंतन, वो साथ लेकर के हम बैठते हैं। आप ये तो जान गए हैं अच्छी तरह से कि हमें प्राणायाम करने के लिए कैसे बैठना चाहिए, तो उसको मैं दोबारा से यहाँ व्याख्या नहीं करूँगा क्योंकि पिछले अभ्यास क्रम में मैंने आपको इस बारे में चर्चा कर दी है। तो अनुकूल आसन में क्रॉस लेग्ड पोजीशन में बैठेंगे। नहीं बैठ सकते हैं तो कुर्सी पर बैठेंगे। कुर्सी पर बैठने में भी जकड़ करके नहीं बैठेंगे, शरीर को तनाव में लेकर के नहीं बैठेंगे। अक्सर कहते हैं ना, लाओ भाई हम कोशिश करते हैं। कोशिश नहीं, अभ्यास। कोशिश में तनाव है और तनाव हमें समस्या ही देता है, वो समाधान कभी नहीं देता। चाहे वो मानसिक तनाव है, चाहे पारिवारिक तनाव है, चाहे सामाजिक तनाव है और अंतर्राष्ट्रीय तनाव है, तनाव हमें समस्या देगा। तो इसलिए सहज रहना है, स्थिति को समझना है, उसका निदान खोजना है और फिर हमें उस समस्या से समाधान की तरफ अभ्यास लेना है, पढ़ना है। शनै शनै जैसे धीरे धीरे हम गिरावट की तरफ बढ़े हैं, हमारे समस्याएं पनपी हैं, ऐसे ही शनै शनै हम इम्प्रूवमेंट की तरफ, सुधार की तरफ, सकारात्मकता की तरफ, सेहत की तरफ और आनंद की तरफ बढ़ेंगे। तो उज्जाई प्राणायाम कैसे करना चाहिए, आइए ये सीख लेते हैं। आसन में बैठना आपको आ गया। उसी तरह से चर्म नेत्रों को बंद करेंगे, आंखों को बंद करके ही बैठना है। लेकिन ये जान लें कि हम आंख बंद करके करेंगे क्या। सारे प्राणायाम जितने भी हैं उनमें अगर हम श्वास का सहारा ले रहे हैं तो ये सीधी सी बात है कि वो नाक से जाता है और फेफड़ों तक की यात्रा तय करता है। लेकिन उसके सांस लेने के तरीके, स्वर का परिवर्तन, कुंभक की मात्रा, रेचक की मात्रा, पूरक की मात्रा और फिर इसके साथ जो इस रास्ते में आने वाले अंग हैं उनके साथ साथ क्या ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए, इस बात पर ही सारा उनका जो अंतर है वो डिपेंड करता है। उतने में ही उसके प्रभाव बदल जाते हैं और उतने में ही हम अगर हम ठीक से जान लेते हैं तो उसका पूरा पूरा लाभ ले सकते हैं। उज्जाई प्राणायाम जब हम करेंगे तो इसमें पहला काम है अपनी जिह्वा को तालु मूल में लगा लेना, यानी जीभ जो हमारी है उसको ऊपर पैलेट में टच करेंगे। ऐसे करने से जहाँ से आवाज़ आती है ना, वहीं पर लगा करके जीभ को रोक दीजिएगा। जीभ को वहाँ लगा करके रोक देंगे, पहला काम तो ये हुआ। दूसरा काम ये है कि श्वास जो हमारा नासिका से जा रहा है, दोनों नाक से इकट्ठा सांस इसमें लेंगे। हाथों को आप बड़े आराम से ज्ञान मुद्रा में लेकर के बैठ सकते हैं। ब्रह्मांजलि मुद्रा में भी ऐसे करके, यानी नाभि से नीचे गोदी में टिका दें, बाईं हथेली नीचे, दाहिनी हथेली ऊपर, कंधों को बिल्कुल ढीला रखें, ऐसे भी बैठ सकते हैं। इस मुद्रा में बैठ करके अब आता है ये कि जो हमारे सांस लेने का तरीका है, क्योंकि दोनों स्वर से हम इकट्ठा सांस लेंगे, लेकिन उस सांस को लेने में हमारे जो ट्रैक है उस ट्रैक को पूरी तरह से हमें उसकी ट्रैकिंग करनी है। यानी ऐसा लगना चाहिए, तो मैंने बताया कि नाक से सांस जाता है और वो सीधा रंध्रों से होते हुए, हमारे चैम्बर में होते हुए, श्वास नली से होते हुए हमारे लंग्स में आता है। यात्रा श्वास की इतनी ही है, लेकिन इस यात्रा में हम उसको कहाँ अटेंड करें ये देखना है। हम उसकी यात्रा का शुरू होना देखेंगे, उसके बाद वो हमारे जो स्नोफिल्स हैं, है ना, मतलब वहाँ से वो होता हुआ गुजरेगा और जब वो वहाँ से होता हुआ गुजरेगा तो वहाँ पर भर्राने की आवाज़ आनी चाहिए। और भर्राना इसको कहता हूँ मैं, जैसे आप खर्राटा लेते हैं, खर्राटा लेने जैसी आवाज़ आनी चाहिए, तो स्नोरिंग जैसी आवाज़। मज़े की बात देखो कि इससे आपको ये तो जो शीत के प्रकोप हैं इनसे तो बचेंगे, नज़ला जुकाम खांसी तो ठीक होगा ही होगा, साथ ही आपके जो खर्राटे लेने की बीमारी है वो भी ठीक हो जाएगी। इतना फ़ायदा इससे होता है। तो इस तरह से जब हम खर्राटा लेते हुए सांस को लेंगे तो
आपके नॉस्ट्रल्स से ये खर्राटे की आवाज़ देगा, लेकिन फीलिंग जो इसकी है वो हमें सीधे थ्रोट में लेनी है। और थ्रोट में जो फीलिंग लेते हैं उससे हमें इसका डबल फ़ायदा होता है कि ये हमारे जो मतलब स्नोफिल्स को साफ़ करेगा, हमारे जो टॉन्सिल्स हैं उनको स्वस्थ करेगा, पुष्ट करेगा। इसके साथ साथ हमारे थायराइड को भी ये पुष्ट करता है, स्वर ग्रंथियों को ये पुष्ट करता है। हमारी आवाज़, अक्सर देखें आप, नज़ला जुकाम जब होता है, खांसी होती है, तो आपकी आवाज़ भर्रा जाती है और ऑफ कफ कंजेशन जो है वो खाली नाक तक नहीं रहता, वो कंठ पर और वो फेफड़ों पे, यहाँ तक पूरी जो श्वास नली है उसको प्रभावित कर लेता है। अभी पीछे जब कोरोना का महामारी चल रही थी, उस समय भी जो कफ कंजेशन है वो इतना बढ़ा था लोगों को कि सांस लेने की दिक्कत हुई और दम घुट घुट करके लोग मरे। तो उसमें भी हमने कोरोना प्रोटोकॉल में भी आपको जो पूरा प्रोटोकॉल दिया था मोक्षायतन योग संस्थान ने, उसमें उज्जाई प्राणायाम को विशेष रूप से सिखाया था कि आप जहाँ आपका ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन आपकी मदद करेगी, वहाँ आपका जो फ़ायदा है वो इस प्राणायाम से सबसे ज़्यादा होगा। और बहुत से लोग उससे अपने उस समस्या से निकल कर के आए। तो इसी तरह सीधे बैठना, तनाव मुक्त होकर के बैठना, जीभ को ऊपर छत पे लगा देना, यानी पैलेट पे टच कर देना, और श्वास को इस प्रकार से लेना कि खर्राटे की आवाज़ हो और थ्रोट में एक तरह का कंजेशन आपको महसूस हो, यानी ये लगे कि चलते चलते मैं श्वास यहाँ से जब जा रहा है उसको यहाँ पर अटेंड कर रहा हूँ, यहाँ पर क्या हो रहा है उसको मैं फील कर पा रहा हूँ। नाक से ही सांस लिया जाएगा, नाक से ही श्वास छोड़ा जाएगा। केवल शुरू में श्वास लेने में खर्राटे का अभ्यास करिएगा और धीरे धीरे जब आपका इसके ऊपर नियंत्रण होगा तो आप सांस छोड़ने में भी खर्राटे का प्रयोग करेंगे। तो इससे किसी भी स्तर पर, यानी जैसे सांस लेते समय बहुत बार क्या होता है कि जो श्वास का प्रेशर है वो एक जगह से आपके स्नोफिल्स को साफ़ कर देगा, लंग्स को साफ़ कर देगा, श्वास नली को साफ़ करेगा। लेकिन सांस छोड़ते समय हम पूरी तरह से अगर कोई कसर भी रहेगी उसको भी ठीक कर देंगे, ये उसकी अगली स्थिति आएगी। तो पहले हम खर्राटे से सांस लेना सीखें और उज्जाई प्राणायाम के इस अभ्यास को अपने प्रतिदिन के अभ्यास का हिस्सा बना लें। जीभ को तालु मूल में लगाया और श्वास इस प्रकार से लेना है। एक श्वास और दूसरे श्वास के बीच में आप पॉज ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इसको लगातार ही लेना है, पॉज ले सकते हैं। और हाँ, एक ख़ास चीज़ ध्यान करनी है कि जब आप इस तरह से श्वास लेंगे, खर्राटे वाला श्वास, तो जो आपका श्लेष्मा, कफ, गंदगी आपकी रुकी हुई है ट्रैक में, वो आपके मुख में आ सकती है। चाहे वो थ्रोट के माध्यम से आई, चाहे वो नॉस्ट्रल के माध्यम से आई। आप बेफिक्र होकर के प्राणायाम छोड़ करके उसको थूक दें, उसको निकाल दें और फिर से इसका अभ्यास करें। धैर्यपूर्वक अभ्यास करना है, निरंतर अभ्यास करना है। अभ्यास हमारा मित्र है और इसीलिए योग हमारा मित्र है।